हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर गेमिंग वीडियो। मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हो मेरा चैनल राहुल गेमिंग प्ले। तो आज हम दोबारा से खेलने वाले पबजी लाइट। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पे फ्रेंड्स करने वाले हैं विस्ता में, जो कि पबजी लाइट के अपडेट में आई थी एक जगह। तो आप देख सकते हो इसी का ही एक TDM भी है, वो भी अपडेट में ही आया था। तो हमें यहाँ पे गन तो मिल चुकी है, बहुत बढ़िया। तो हमें यहाँ पे AK मिल चुकी है। तो हमें लगता नहीं है यहाँ पे कोई उतरा है, क्योंकि अभी तक कुछ नहीं हुआ है। Let's go. तो मैं आपको बता दूं कि आप सामने जो देख सकते हो ये भी अपडेट में ही आया हुआ है। तो हम चलते उधर ही। फायरिंग की आवाज़ तो आ रही है, लेकिन वो बहुत दूर है। आप देख सकते हो ये है वो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्टार्ट। तो मैं आपको बता दूं, अगर हम सीधा मर जाएंगे, हम सीधा नॉक हो जाएंगे। और अगर हम पानी में कूदते हैं तो बच जाते हैं, लेकिन अभी मैं पानी में कूदूंगा नहीं। आप देख सकते हो मेरे को यहाँ से 1 नंबर भी दिख रहे हैं। तो आप देख सकते हो हम पहुँच चुके हैं।
नंबर ने मार दिया। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे भी फायरिंग हो रही है। दिखा हमें यहाँ पे। Enemy down. ओ भाई साहब, उसकी हेल्थ बहुत कम थी। Let's go. Enemy down. यहाँ पे एक तरीके से बच के खेलना पड़ेगा। Let's go. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हम बार बार बच के आए हैं। Enemy. वहाँ पे वो पूरी स्क्वाड है। वहाँ पे जाने को थोड़ा मुश्किल है। तो हम चलते हैं वहाँ पे, क्योंकि वो वहाँ पे पूरी स्क्वाड है। अगर 3 नंबर मेरे साथ चलेगा तो मैं वहाँ पे जाके मार सकता हूँ। तो देख सकते हैं 1 नंबर मर चुका है।
तो आप देख सकते हो वहाँ पे अगर हमारे पास यहाँ पे स्नाइपिंग गन होती तो बहुत बढ़िया होता। तो आप देख सकते हो कुछ 12 लोग ही बाकी है अभी फिलहाल। 3 हम लोग हैं। अब देख सकते हो यहाँ पे ही फायरिंग हो रही थी। यहाँ पे कोई नहीं है। ये 4 नंबर इस तरफ है। तो आप देख सकते हो वो घर में है। तो अभी हम चलते हैं। बहुत लंबी वीडियो बन चुकी है हमारी। अभी सिर्फ और सिर्फ 8 लोग बाकी है। तो आप देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे 4 नंबर है। Enemy! भी सिर्फ 7 ही लोग बाकी है। 7 या 6। तो आप देख सकते हो वो घर में 2-2 लोग हैं। मेरे पास ग्रेनेड तो है लेकिन वहां तक पहुंच नहीं पाएगा। यहाँ पे से फायरिंग की, चारों तरफ से फायरिंग की। Enemy down! Enemy down! तो आप देख सकते हो अभी सिर्फ 2 ही लोग बाकी है। ओ भाई साहब ये तो सामने ही है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये वो बंदा। Enemy! ओ भाई साहब तो हमने यहाँ पे मार लिया है विनर विनर चिकन डिनर। और मैं यहाँ पे हूँ मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर। मैंने किया है 6 किल्स। ओ भाई साहब मज़ा आ गया आज तो।
यहाँ पे किया है 6 किल्स। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबा देना। गुड बाय।